ये कहानी है उस जंगल की जहाँ नन्ही नन्ही चींटियाँ मिलजुल कर मेहनत किया करती थी, लेकिन उनकी मेहनत पर हर दिन गिरता था एक साया, एक काला साया कालू कौवे का। अरे ओ चींटियों की फौज फिर दिन से दाना जमा कर रही हो। लगता है मेहनत करने की बुरी आदत पड़ गई है तुम सबको। लेकिन एक बात याद रखो, इस जंगल में सूरज मेरे लिए उगता है और जो कुछ भी उगता है वो सिर्फ कालू कौवे का होता है। तो चलो चींटियों, जल्दी से वो सब दाना मेरे घोंसले में जमा कर दो, क्योंकि इस जंगल का राजा कौन है? मैं हूँ कालू कौवा। हम मेहनत करते हैं और तुम लूटते हो, ये तो अन्याय है कालू कौवे, ये सरासर अन्याय है। ये जंगल तेरा निजी महल नहीं है। अब बहुत हो गया, हम डरेंगे नहीं, ना ही चुप रहेंगे। आज हम तुम्हारा अन्याय सहना बंद करेंगे। तू एक छोटी सी चींटी, रेत के जर्रे जितनी, तू मुझे समझाएगी कि क्या सही है और क्या गलत? अरे तू भूल गई क्या? मैं कालू कौवा हूँ, इस जंगल का मालिक, राजा, बादशाह। मेरे नाम से डरते हैं सियार, कांपते हैं हिरन, और तू मुझसे सवाल करेगी? अब चल हट यहाँ से, वरना अपनी रानी की गद्दी तो दूर, तेरा बिल भी जमीन पर नहीं बचेगा। अगर ज्यादा जुबान चलाई तो चोंच से नोच कर फेंक दूंगा नदी में, समझी नन्ही रानी? अब चलो, बिना चू चपड़ किए सारा का सारा दाना मेरे घोंसले में जमा कर दो, नहीं तो कल तुम्हारा नामो निशान मिटा दूंगा मैं। रानो चिड़िया गरीब थी, टूटी हुई टहनी पर उसका घोंसला था, मगर उसका दिल बहुत बड़ा था। रानी चींटी एक दिन रानो चिड़िया से मिलने जाती है। रानो बहन, अब सहन नहीं होता, कालू कौवा हर दिन हमें परेशान करता है। हम चींटियों की जिंदगी उसने नर्क बना दी है रानो बहन, अब हम और नहीं सह सकते। हमने सोचा था मेहनत करेंगे, अपना घर बसाएंगे, लेकिन हर बार कालू कौवा आकर सब कुछ छीन लेता है, हमारे दाने, हमारे बच्चों की भूख, हमारी नींद, सब कुछ। ना मैं तुम्हारी तरह रानी हूँ, ना कालू कौवे जैसी ताकतवरों से लड़ने के लायक। मेरा खुद का घोंसला भी टूटी टहनी पर टिका हुआ है, हवा भी चलती है तो डर लगता है कि कहीं घोंसले में मेरी आज आखिरी रात ना हो। लेकिन फिर भी मैं तुम्हारे साथ हूँ। बारिश आती है और उसके साथ आती है कालू कौवे की एक और साजिश। उस दिन तो कालू कौवे ने हद ही कर दी। अरे देखो देखो, ये तो वही चींटियों की महारानी है, इतनी छोटी, मगर बातें तो सुनो जैसे जंगल की रानी हो। कालू जी, लगता है इन रेंगने वाली मक्खियों में बहुत घमंड आ गया है। लगता है अब इनका भी बिल ज्यादा बड़ा हो गया है और हिम्मत भी। बहुत हो गया, अब एक तो छोटी छोटी सी चींटियाँ, ऊपर से इतनी बड़ी बड़ी बातें, और अब ये दाना भी नहीं देंगी, मेरी बादशाहत को चुनौती देंगी ये। तू रानी है ना, चल अब तुझे दिखाता हूँ असली जंगल का कानून। यहाँ जो कमजोर है वो सिर्फ दो ही चीज करता है, या तो झुकता है या फिर मिटता है। इसे फेंक दो कालू, इसे कोई नहीं बचा सकता अब। नहीं नहीं, छोड़ो मुझे, मेरी प्रजा, मेरे बच्चे। दूर बैठी हुई रानो चिड़िया ये सब कुछ देख लेती है। हे भगवान, वो रही रानी चींटी। पानी तो बहुत तेज है, अगर मैं नीचे गई तो खुद भी फंस जाऊंगी। नहीं, कुछ तो करना ही होगा। और फिर रानो चिड़िया आसमान में उड़ते हुए एक पेड़ के ऊपर मंडराती है। उसकी नजर एक चौड़े हरे पत्ते पर जाती है जो पेड़ की शाखा पर हिल रहा था। बस यही है रास्ता। रानी, हिम्मत रखना, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाई हूँ। और फिर रानो चिड़िया वो पत्ता ठीक उसी जगह पर गिरा देती है जहाँ चींटी बह रही होती है। वह बड़ी मुश्किल से पत्ते पर चढ़ जाती है, पानी से बाहर आ जाती है और लंबी सांस लेती है। रानो बहन, तुमने मुझे बचा लिया, मेरी जान बचा ली। तुम हार नहीं सकती, तुम्हारी प्रजा को तुम्हारी जरूरत है और मुझे तुम्हारी हिम्मत से ताकत मिलती है। क्या वो चींटी बच गई? कौन बचा कर लाया है उसे? रानो चिड़िया ने नदी में एक पत्ता गिरा दिया था, रानी चींटी उसी पर चढ़कर बच निकली। रानो, वो मामूली गरीब चिड़िया, वो मेरी चाल में टांग अड़ाएगी? कौन होती है वो मेरे कामों में दखल देने वाली? अब अगर वो जिंदा रही तो जंगल का हर जानवर इंसाफ की बात करेगा। नहीं, अब उसे सबक सिखाना ही होगा। तो फिर चलिए कालू जी, अब सिर्फ दाने नहीं चाहिए हमें, अब हमें रानो की हिम्मत तोड़नी है। उसका वो छोटा सा घोंसला, उसका दिलासा देने वाला दिल, सब जला देंगे हम। पहले उसके पंखों से उसका गुरूर निकालूंगा, फिर उस चींटी के सामने उसे गिरा दूंगा, ताकि सब जान लें जो भी कालू कौवे से भिड़ेगा उसका अंजाम क्या होगा।
अगर आज रानो चिड़िया ना होती तो मैं जिंदा ना होती। अब वक्त है उस अत्याचारी कालू कौवे को सबक सिखाने का। और फिर जंगल के सभी जानवर एकजुट हो जाते हैं। सब मिलकर कालू और गोरी कौवे को पकड़कर पेड़ पर बांध देते हैं। और उस दिन जंगल ने पहली बार किसी मासूम की चीख को सुना और अन्याय करने वालों को सजा भी मिली। तुम गरीब हो, अकेली हो, पर तुम्हारा दिल सबसे बड़ा है रानो बहन। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ वो किया है जो हर माँ बहन को करना चाहिए। रानो चिड़िया गरीब थी, मगर उस दिन वो जंगल की रानी बन गई।